बैक टू माई यूट्यूब चैनल। दोस्तों एक दफ़ा फिर आपके खिदमत में हाज़िर है। अगर आप हमारे चैनल को देख रहे हैं तो लाइक और सब्सक्राइबर ना भूली। कबूतर उड़ा, इंतज़ार कर रहा हूँ कि कबूतर शो हो गया ऊपर, लेकिन एक और कबूतर किसी के आगे ऊपर बैठ गया। अभी दिल करता है इसी को पकड़ लूँ, कोशिश करूँगा कि इसको मैं पकड़ लूँ, क्योंकि बहुत ऊंचाई पे बैठा हुआ है। ये बांस भी बहुत लंबा बांस है। अब ये बांस मैंने उठाया है कि ताकि वो टापे की तरफ जाए, उधर मैं इसको आराम से पकड़ लूँ। बहुत ऊंचा है, देखना बहुत ज़्यादा ऊंचा है। अगर आगे की तरफ ही चला गया फिर तो मैं इसको आसानी से पकड़ लूँगा। अगर नहीं गया, उड़ गया तो फिर भी सही है, क्योंकि हमारे कबूतर अपने बंद है, हमारे कबूतर सामने हैं, ये नहीं कि वो जल्दी बैठ जाए। लेकिन इसको मैं कोशिश करूँगा कि इसको मैं पकड़ लूँ। आगे की तरफ मैंने धकेला है इसको, अभी मैं इसको बंद कर रहा हूँ। बांस रख के फिर मैं इसको बंद करूँगा। टापे में गया है, अभी बहुत ऊंचाई है। अभी जब बांस को रखूँगा तभी मैंने बंद कर दिया, डायरेक्ट बंद कर दिया। आपको तो नज़र नहीं आया होगा, नीचे से वीडियो बना रहा है, लेकिन कबूतर को मैंने बंद कर दिया। और जिसका भी था कबूतर बिल्कुल ख़त्म था और किसी प्रवास करके आया था। दोबारा अभी मैं उसको सेट करता हूँ ताकि वो जो टापा है वो खुल जाए और कबूतर इसके अंदर ही रहेगा। और फिर जब इसको उतारेंगे वो फिर शाम को उतारेंगे। काम बड़ा लंबा है, वो बड़ा ज़बरदस्त कबूतर है, जिसका भी है। हमने तो अपने कबूतर बंद किया, आज पक्का पड़क दिया हुआ है। अब किसी न किसी का कबूतर आ जाता है। देखो दिन में 2 3 4 5 इधर बैठते हैं। भी बहुत हवा में है जाला ऊपर वाला, ये बड़ा ज़बरदस्त सिस्टम किया है। इसके अंदर हमने ऐसे टापे लगाए कि कबूतरों से बच नहीं सकते है। और बड़ा फिट कबूतर था जिसका भी आया, लेकिन सही उड़ान करके आया ये भी। अभी इसको मैं सीधा करके फिर नीचे आऊँगा कि दोबारा कोई और कबूतर आएगा ताकि मैं आराम से उसको पकड़ लूँ। इसको मैंने सेट कर दिया, अभी नीचे आ रहा हूँ और कबूतर मैंने पकड़ लिया है। ये आज का एक फर्स्ट शिकार। कबूतरों